वेलकम टू होम एंड हेल्थ सॉल्यूशन। मैं आज आपके लिए एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर आई हूँ जो आपकी सर्दी और खांसी की बीमारी को हमेशा के लिए दूर कर देगा। इस उपाय को जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि हेल्थ से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। ठंड का मौसम हो या फिर गर्मी का, सर्दी और खांसी कभी भी कई लोगों को अपनी गिरफ्त में ले लेती है। जरा सा मौसम में बदलाव होता नहीं कि हमें खांसी और सर्दी हो जाती है। सर्दी के मौसम में तो ठंड और सर्द हवाएं सबसे पहले गले पर ही अटैक करती हैं। बहुत सारे लोगों को पोल्यूशन की वजह से भी खांसी की एलर्जी होने की शिकायत रहती है। मुझे भी हमेशा से किसी भी मौसम में सर्दी हो जाती थी, लेकिन मैंने इस उपाय का इस्तेमाल करते ही सच में मेरी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो गई है। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते वो आयुर्वेदिक उपाय कौन सा है जानते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ 6 चीज़ें लगने वाली हैं। वो है आधा चम्मच हल्दी, आधा इंच अदरक, 4-5 तुलसी के पत्ते, 1 कप पानी, 1 चम्मच शहद और मुलेठी। ये सारी चीज़ें आपको आसानी से अपने घर में या फिर किसी भी शॉप में मिल जाएगी। ये चीज़ें हम क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं पहले हम वो जान लेते हैं, फिर इसके बाद मैं आपको वो उपाय बताऊंगी। हल्दी में मौजूद प्रोटीन्स, विटामिन ए, कार्बोहाइड्रेट्स और मिनरल्स होने के अलावा एंटी फंगल और एंटीसेप्टिक तत्वों वाले कई सारे ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं जिसकी वजह से हल्दी का उपयोग न सिर्फ सर्दी खांसी बल्कि कैंसर जैसे गंभीर बीमारियों से भी बचाती है। और हल्दी हमें हेल्दी रखने में भी मदद करती है। अदरक हमारे शरीर को गर्म रखता है, इससे पसीना बहुत आता है और शरीर गर्म बना रहता है। अदरक में मौजूद प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को गर्म रख सर्दी खांसी, गले की खराश, फ्लू और सीजनल के कई बीमारियों से हमें बचाता है। तुलसी में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और इसी वजह से ये हमें सर्दी खांसी से भी बचाते हैं। मुलेठी सर्दी खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी होती है और कई अन्य बड़ी बीमारियों को यह दूर करती है। शहद में होने वाले गुणों की वजह से यह हमें खांसी में होने वाले गले में जो खराश होती है उससे यह आराम देता है। अभी हम जानेंगे कि इन चीज़ों का इस्तेमाल हमें कैसे करना है। सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म करें। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी और 4-5 तुलसी के पत्ते डालकर इसे तब तक उबालें जब तक यह पानी उबल कर आधा न रह जाए। इसके बाद गैस बंद कर दें और इसमें 1 चम्मच शहद मिला दें। अगर आपको गले में ज़्यादा खराश महसूस हो रही हो तो इसमें आप थोड़ी सी मुलेठी मिला लें। इसे दिन में 2 से ज़्यादा बार नहीं लेना है। यह आपकी खांसी को दूर कर इम्यून पावर को बढ़ाने में मदद करेगा। इसका आपको रिजल्ट 2-3 दिन में ही मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, अपने दोस्तों या रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।